अक्सर हम एक ऐसा पेय पदार्थ ढूंढते हैं जिससे हमारी कफ की समस्या दूर हो जाए। और कफ की समस्या के लिए बहुत सारी रेमेडीज बनी हुई हैं, लेकिन मैं आपको एक ही ऐसी रेमेडी बताऊंगी सिंपल, जिससे आपका कफ बहुत जल्दी आप कट कर सकते हैं। आपके घर में दालचीनी है। दालचीनी के प्रयोग से हम बहुत जल्दी कफ को कट कर सकते हैं। दालचीनी का छोटा पीस या थोड़ा सा आपका पाउडर लेके पानी में अच्छे से उबालना है और गरम गरम चाय की तरह इसको पीना है। दिन में एक बार सिर्फ इसका सेवन करें। कोशिश करें रात को सोते समय लें और इसका प्रयोग करने से आपको बहुत जल्दी कफ में निदान मिल जाएगा।